हरे कृष्णा, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का भागवत गीता अध्ययन सत्र में। तो हम शुरू करते हैं हमारे आज का अध्ययन है। वैराग्य विद्या निज भक्ति योगा शिक्षार्थमेक पुरुष पुराना श्री कृष्ण चैतन्य शरीर धारी कृपां बुदीय तमहं प्रपद्ये। मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत् पिपातं हम वन्दे श्रीगुरुतीन तारणं वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा। तो शुरू करने से पहले कोई प्रश्न जिज्ञासा या कोई कुछ कहना चाहे? ठीक है, तो कल हमने 23वां श्लोक तक पढ़ा था दूसरे अध्याय का, आज भी वहीं से थोड़ा सा और पढ़ेंगे। तो मैं श्लोका पढ़ता हूँ एंड देन आई विल आस्क जैकलिन इफ शी कैन रीड द ट्रांसलेशन। सो नैनं चिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावक न चैनं क्लेदयन्ति अपो न शोष्यति मारुत। इफ यू कुड रीड ट्रांसलेशन प्लीज। थैंक यू। सो वी रीड दिस Translation and purport yesterday. We'll try to understand this a bit more. तो जैसे कल हम चर्चा कर रहे थे ना, एक वृक्ष में दो पक्षी, छोटा पक्षी और बड़ा पक्षी। व्यक्तिगत रूप से मेरे को बड़ा फैसिनेटिंग लगता, बहुत बहुत ही वो एकदम आक्रांत करने वाला सा लगता है। So yesterday, like the small bird and the big bird, which we were discussing, I find it personally quite fascinating. See that small bird and big bird in a tree. Now, who is that small bird? It's us only. It's us only. And it may seem like, okay, we are quite still. We are calm. We are sober. What's wrong with us? There's nothing wrong with us externally speaking. But if we see, just like a bird, if we see, bird is constantly looking here and there and gets so easily attracted or distracted, tempted or something, but just, oh, where is, birds look what? Where is food, food, food? They're constantly looking for food. And some birds, they're constantly looking for sense gratification, sense enjoyment. So, or constantly like, where is food and play and sort of thing. And even like for ourselves, we are just constantly so much driven by desires, so much driven by thoughts that we do not pay any attention, any real attention to Krishna. And when we say any real attention to Krishna, meaning wanting Krishna only, not Krishna's energies, not anything from Krishna. Just like that story we discussed a few times. Arjuna and Duryodhan both approached Krishna. Arjuna chose Krishna only. He did not choose Krishna's energies or Krishna's like army. He did not choose Krishna's energies. He wanted Krishna. He wanted Krishna the person. He didn't go for Krishna's energies. But we, when like attention, sometimes our attention could be very much on towards Krishna or on Krishna, but what? Oh, to resolve some of the troubles or issues in life which we are going through. Again, that is no harm as well. That's no wrong as well to ask Krishna for help. Krishna, I'm stuck here. Kindly help me. But what is our motive of asking for help? Is it to help us come on the path of devotional service and perform devotional service in a much elevated way?
then it is good, then it is fair enough. Say, oh Krishna, if you could let me, just for an example, say, I'm shifting house, I'm moving house. If you could let me have a house near, say, Karuna Bhavan, near a place which is very close to temple or devotee association and all. So that's a good thing to ask to Krishna, ask for. Why? Because by making that arrangement, I will be more close to devotees and it will help me in practicing devotional service. It will help me in being in the company of devotees. But if I ask Krishna, oh Krishna, could you give me a house in such a prop, in an estate where government has now introduced some schemes and all, and houses are available at low prices, but there may not be devotee temples and all nearby and all, but still, okay, if I have this, then it will be good. If I have this, then this will benefit my devotional service. That's really not what we mean when we say attention towards Krishna. Some example, devotees lead kirtan, na? Or say a sadhaka. I mean, I always try to refrain. Initiated devotees, they are on a different league or at something very, very far more advanced, actually, those who have taken that step. So devotees, they lead kirtan. Kirtan karte na, mridanga, harmonium, kartal bajake. So they lead kirtan. And अच्छा एक प्रश्न है आप सभी के लिए, कीर्तन करने का परम उद्देश्य लक्ष्य क्या है? What is the prime purpose? What is the prime purpose or the prime duty of someone who is leading a kirtan, who is facilitating a kirtan? Any thoughts? और इन जनरल इफेक्ट्स हैं, हम कीर्तन किस लिए करते हैं? अच्छा ये बताइए, नहीं तो फिर थोड़ा सा दूसरी तरह से इस प्रश्न को और समझ सकते हैं. सो व्हाई डू वी डू चैंटिंग यूजिंग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स, व्हाई डू वी डू चैंटिंग? टू अटेन कृष्ण कॉन्शियसनेस. नाइस, ओके. महक सेज टू वी डू इट टू अटेन Krishna consciousness, meaning being more Krishna conscious, meaning being more in remembrance of Krishna, our relationship with Krishna too. Yes, very good. Okay. Any other thoughts, comments? Bhagwan ki mahima aur unke gungan ko sab taraf spread karne ke liye. Bahut sundar, bahut badhiya. So Harsha is saying that to spread the glories of Krishna all over. Very nice. Kirtan shabdi hai na, kirti, Bhagwan ki kirti ka gungan karna. Na, Bhagwan ki kirti ki vyakhya karna. Kirtan is glorifying the glories of Lord Krishna. That's kirtan. Aur koi kuch kehna chahe? Any other thoughts or something? Okay, now let us see in this way. And this should bring out the question, I feel. For whom do we do kirtan? Hum kirtan kiske liye karte hain? For whom do we do kirtan? Prashna yehi na, jo koi kirtan lead karta hai mandir mein ya ghar mein ya nagar sankirtan kar raha ho. One who is leading the kirtan, one who is facilitating the kirtan, or anyone in the kirtan, those who are participating in the kirtan, who are they chanting for? मैं बताऊं, कीर्तन वास्तव में केवल गुरु और गौरांग की प्रसन्नता के लिए करते हैं. सो वन हु लीड्स और वन हु इज पार्टिसिपेटिंग इन अ कीर्तन,
he or she does it only and only, or should do it, he or she should actually do it only and only for the pleasure and satisfaction of Guru and Gaurang, for the pleasure and satisfaction of Radha Krishna, for the pleasure and satisfaction of Krishna and spiritual master, Krishna and his devotees. That should be the only prerogative. That is the only purpose, or that should be the only purpose, the prerogative, the objective behind it. Just like Kirtan is what? Singing praise, singing glories. And it is to, see, another way of seeing it. Suppose this should be a question we should be able to say yes or no in very clear sense. Suppose if I am leading Kirtan, or someone is leading Kirtan, and through his Kirtan, if Krishna is not becoming happy, if Krishna is not being pleased, Krishna never gets upset and all, but say if Krishna is not pleased and someone is leading Kirtan, and if say spiritual master or devotee is not pleased, is it good or say not good? Okay, very nice. I thought this would be a quick response, huh? कोई कीर्तन लीड कर रहा है और भगवान प्रसन्न नहीं हो रहे हैं, तो ये बढ़िया कीर्तन चल रहा है क्या, बताइए? गुरु और गौरांग है ना, गुरुदेव प्रसन्न नहीं हो, कोई कीर्तन लीड कर रहे हैं और समझे गुरुदेव प्रसन्न नहीं हो रहे हैं, ऐसी बात नहीं है गुरुदेव रुष्ट हुए हैं या भगवान रुष्ट हुए हैं, नहीं, भगवान दुखी नहीं है, कृष्णा इज नेवर सैड और इज नेवर लाइक हैविंग एनी ग्रज विथ अस, बट इट्स जस्ट अ थिंग वी आर डूइंग कीर्तन, बट इट्स नॉट टचिंग हिज हार्ट, इट्स नॉट गोइंग टू हिज हार्ट, है ना? तो व्हाट इज द प्रॉब्लम, वी आर डूइंग कीर्तन बट वी आर नॉट एब्सॉर्ब्ड इन ग्लोरीफाइंग कृष्णा. We do not see the beauty of Krishna. We do not see the smile of Krishna. We do not see it as an as a really, oh Krishna, kindly be pleased with this kirtan. Hope it pleases you. Then what? We may be getting too much absorbed in musical instruments, the chords, the notes, or perhaps who is playing drums, is he or she playing it nicely or not so nicely? Or who is going in and out of the temple, what's going on? Or for how long have I got to do? So many such things. Or look, I'm singing well. This is a new tune I have come up with. Or I practiced this tune so nicely now. And look, here I will go low in Kirtan and then I will go such a high in Kirtan. And I will make everyone dance in temple room. If such, surely we want to please devotees and all. We want to please devotees. We want to please Guru and Gaurang. We want to please Krishna, है ना? जीवन का तो यही एक उद्देश्य होना चाहिए कि हमारे जन्म सार्थक हो जाएगा. जन्म सार्थक हो जाएगा अगर हम पूरे जिंदगी भर भी नहीं, एक ही दिन, एक ही दिन हम थोड़ा समय भी कृष्णा भावना भावित हो पाए कि भगवान और कुछ नहीं, आप प्रसन्न हो. सी व्हाट इज द पर्पस ऑफ डूइंग दिस भागवत गीता स्टडी एज वेल, इट इज नॉट टू रियली बिकम स्कॉलरली और गेन सम नॉलेज और टू एक्चुअली एक्सप्रेस और शो और वाओ या वी हैव बीन डूइंग भागवत गीता, वी नो दिस श्लोका दैट श्लोका हियर एंड देयर. नो, I mean, such an irony. See, we might have come out of some material conditioning, right? Now practicing devotional service, practicing spiritual life, we try to see everyone as the equal, equilibrium, no harm. We do not go into intoxications or say illicit physical relationships or things like that and all. But then, so we are out of one sort of conditioning, or we are out of one way of working, one zone. But another way, if I put myself in this
in subtle sense gratification in the form of getting some name, fame, praise, how to ascend and all, then Krishna is far off. Krishna is very far off. Krishna is very, very far off. So the purpose, the only purpose of Kirtan is to please Guru and Gaurang, to please Krishna, to please Radha Krishna, to please the divine couple. And not only of Kirtan, while washing pots as well, while cleaning room as well, while doing laundry, while ironing, while going to train station, while coming from train station. But that this is a very elevated stage. This is a very elevated stage. But still, we should be aware. We should be knowing it. And it is only the holy name of Krishna, the blessings of spiritual master, the blessings of acharyas, devotees, predominantly the blessing of spiritual master that will help us come to this stage. Only that. See, again, Kirtan is what? It's a call. It's a cry. It should be a call. It should be a cry. Pukar. Bahut sundar shabd na, pukar. Bhagwan ki aur pukar hai ye. So, Kirtan should be actually a call to Krishna. It should be a call to Krishna. So again, on those small bird and big bird, huh? Now look, we are those small birds, and actually if we do a little bit of introspection, what does introspection mean? To examine oneself, to examine one's thought, to examine one's priorities, lifestyle, to examine one's own like definition of life and like that. So if we actually introspect a bit more on ourselves, our mind, the workings of our minds, thoughts, desires, actions and all, we should see, okay, what a sort of small bird am I? Kitna main fickle, how much fickle am I? What sort of desires do I harbor and all? And again, this is not to arouse a sense of self-pity. No, never to arouse a sense of self-pity. Kya matlab hua arsha self-pity ka? Self-pity, khud ko dosh dena, kam samajna. Khud ko nicha dikhana, aur main kitni gayeebi thi hun, aur main to kisi kaam ki nahi hun, mere se kuch nahi ho pata. So it is not to arouse a sense of self-pity. Actually, sometimes what happens when we do a lot of self-pity as well, it's like we are again stuck in the self. Oh, main aisi hun, main aisi hun, main aisi hun. Usme main pada, bhara pada pura. So whatever we do, the objective is just with some honesty, some sincerity, for even a nanosecond, but if we can, for that nanosecond, can be really Krishna conscious. And then Krishna sees, yes, Krishna will consider. What will he see? Okay, yes, on 29th of May, Sunday the 29th of May, 2022. And roughly about, say, quarter past 10 p.m. in India. Quarter past 9-10 a.m. in America, Harsha, Diksha, Jyoti, Sudha, they were Krishna conscious. Yes, for that duration, they were Krishna conscious. And Krishna knows everything. So Krishna will see that only. Wow, they were Krishna conscious then. Krishna knows only to bestow kindness. So he will really bestow kindness upon us and help us to go furthermore, become furthermore Krishna conscious. Now imagine, like in general festivals and celebrations, people sing birthday songs, right? Happy birthday to you, or say this thing. Sometimes people sing songs for others, right? And all. And with what mood? Okay, it pleases the other person.
That should actually be the mood. But if we are singing song and if it is not pleasing the other person, then something is not fine. And at humans, it is very difficult to please humans. That's for sure. It is tremendously difficult to please humans, and we shouldn't make much efforts in pleasing humans. मनुष्य को सुखी करना बहुत कठिन है, बाप रे, भयंकर कठिन है. माँ बाप ही बच्चों का कितना ही कर ले, बच्चों को फिर भी थोड़ा रह जाता है. ये नहीं किया, वो नहीं किया, ये नहीं किया, वो नहीं. माँ बाप सब कुछ कर भी नहीं सकते बाबा, और बच्चे भी माँ बाप को लेके, है ना. और ये बच्चे भी कितना कर दे माँ बाप का, माँ बाप को तो भी, है ना. ओ, मेरे को तो पहले से पता था ये बहू ये बेटी ठीक ही नहीं है, मैंने तो मना ही किया था, नहीं करनी थी इससे, समथिंग ना. सो इट इज क्वाइट इम्प्रैक्टिकल टू प्लीज ह्यूमंस. सो वी शुडंट रियली पुट हैवी एम्फेसिस और एफर्ट्स ऑन दैट. बट इट इज वे मोर इजी टू प्लीज कृष्णा, वे मोर इजी, बिकॉज कृष्णा इज वेरी सिंपल, इज वेरी सिंपल. His heart is the simplest heart. So it is way more easy to please Krishna. It is way more easy to please devotees. Way more easy. And once we please Krishna, then we will be not having animosity. Once we strive to pleasing Krishna, we will never be having any animosity, hatredness, jealousy, envy, inferiority, superiority towards others. Look, we say na ki, and again I'm discussing on the shloka only, by the way, it's 2 to 23, the translation which Jacqueline read, we are discussing on that only. So hum kehte hai na ki bhai koi hame नापे नहीं, तोले नहीं, है ना. हमें कोई क्या बोलेंगे, दीक्षा हर्षा जज को हिंदी में, जज को भैया, हाँ भैया, जो मतलब सरकारी में जो न्याय नहीं वो नहीं, जज, पीपल लाइक जजिंग ना, वी आर जज समटाइम्स एंड वी आल्सो लाइक टू जज समवन और द अदर, राइट. कोई आंखें नहीं, बेसिकली आकलेशन ना करे या कोई अनुमान ना दे, कोई हमारा मोल मोल भाव, हाँ, परखना. तो कोई हमारा जज को ऐसा समझ सकते हैं, कोई हमारा मोल भाव. देखो कोई हमारा मोल भाव नहीं, बोलिए. हाँ नहीं वही बात है कि हमारी औकात एक प्रकार से है ना, और जज एक प्रकार से क्या, हम भी सामने वाले की औकात बता देते ना 2 मिनट में सामने वाली क्यों, वो तो है ही ऐसी, वो तो है ही ऐसी, उससे क्या और एक्सपेक्ट करें, वो तो है ही ऐसा. तो ये जब हम खुद कितना जज करते हैं, अगर हम खुद ही अगेन थोड़ा इंट्रोस्पेक्शन, खुद का ही थोड़ा सा एनालिसिस करें ना, अपने आप को ही थोड़ा सा परखना चाहें, जानना चाहें, तो देखिए हम भी कितना जज करते हैं. और ये भी ना कि भाई ये भावना भी कि मैं this thought that I do not want to be judged, I do not want to be judged, means in itself that okay, I live in a judgment mentality, I also judge and it affects me and all. Because in this I do not want to be judged, my I is very strong. This I do not want to be judged means that I have still not discovered my relationship with Krishna. Because if I have discovered my relationship with Krishna, if I have discovered my relationship with my spiritual master, with Guru Gaurangana, then I would never be really
not bothered, but it wouldn't strike me that okay, I'm being judged. No, even though someone else may try to judge me, but if I found my discovered my relationship with Krishna, that I'm a spirit soul, pure in consciousness, and I belong to Krishna, and I am currently, I may not be a pure devotee, but I'm aspiring to be, I'm making efforts, then I wouldn't entertain such thoughts in my mind that, oh, someone is judging me and it's upsetting me. Actually, in simple terms, if I say, a devotee is one who never gets upset. If someone gets upset, then okay, I'm not a devotee as such. Yeah. And upset as in, oh, usne mere ko, someone told me this to me, she told me this to me, she didn't say this to me. Yeah. There could be hundreds of reasons to be upset, small or big. Depends on what our mind catches. I may get upset that Hare Krishna. Gaura Arati will be 6:30. Yes. Sure. You know where the temple room is? Yes, we do. Okay. We do not have cows yet, but alpacas are there on the other side of the temple. So you can, yeah. Okay, Hare Krishna. So, this on not being, upset. That doesn't mean a devotee never gets upset. Surely he will get upset, but upset will be, okay, if people are not practicing Krishna consciousness or if people are blaspheming devotees, people are अपराध कर रहे हैं ना भगवान के प्रति भक्तों के प्रति तो क्रोध आना ही चाहिए आरोश होना ही चाहिए दुखी अपसेट होना ही चाहिए यस दिस इज अपसेटिंग इफ आई एम नॉट एबल टू प्रैक्टिस कृष्णा कॉन्शियसनेस एंड देयर आर सम ऑब्स्टेकल्स कमिंग इन माय सर्विस एंड थिंग्स लाइक दैट देन यस बट नॉट फॉर अ पर्सनल और इफ समवन टेल ओ प्रभु व्हाट क्लास डिड यू गिव इट वाजंट एट ऑल अ गुड क्लास ओ प्रभु नो यू वोंट बी एबल टू डू दिस और So we shouldn't be getting upset. And sometimes we are expert at so many things in which we shouldn't be. One of which is concoction. Concoction matlab? What does concoction mean? Concoct, what does concoct mean? So concoction means to come up with an idea, to make an idea, to come up, say, with an assumption of one's own inbuilt understanding. Now, see, others may not even be having that thought of view towards us. But in my head, I may concoct, oh, she thinks that I'm a fool or she thinks that I'm so smart and all. I may concoct and then I may multiply on it. Oh no, yeah, she thinks that, you know, she doesn't like me and she thinks I'm like this, she thinks I'm like that. Or he likes me and he thinks I'm like this and that. And then just, bolte na kya, pulao hi, ek prakar se hum khayali pulao banana, ek prakar se hum khud hi ये अपने आप में मन में लाते रहते हैं अच्छा वो ऐसा सोचती है मेरे बारे में वो ऐसा सोचता है मेरे बारे में और ये खुद ही और फिर हम उसके 2 का 4, 4 का 8, 8 का 16 इत्यादि करते रहते हैं सामने वाला कुछ सोचता भी होगा नहीं भी सोचता भी होगा है और ये घर परिवार वो क्या सोचेंगे देखो वो ऐसा ही सोचते होंगे पक्का उसने तो वैसा ही सोच लिया होगा फिर इसका ये भी सोच लिया होगा ये भी पता चल गया होगा वो भी So we concoct a lot. We concoct a lot. All this is why? Because we lack of relationship with Krishna. Lack of relationship with Krishna. There's no harm in admitting, I mean, this is a bad truth, na, that I'm a struggling devotee. Much better to be a struggling devotee than to be just a
prosperous karmi. It is million times much more better to be a struggling devotee. लाखों करोड़ों गुना बहुत बढ़िया अगर हम रेंगते हुए भक्ति कर रहे हो. रेंगते हुए किसे कहने का आशा ये नहीं कि हमारे घुटने और सब गए हुए और बस. रेंगते हुए किसे कहने का आशा कि भाई हमसे हो ही नहीं पा रही है माला, हम इतने फंसे हुए हैं इधर उधर कहाँ नहीं पता नहीं. तो बहुत बहुत धीरे धीरे हम भक्ति कर रहे हैं, वो लाखों करोड़ों गुना बढ़िया है. ना कि उसके कि हाँ हम तो भाई भौतिक जगत में पुल पे पुल बांधे जा रहे हैं. क्या मकान, सोना, गहना, गाड़ी, नाम, व्यापार, ये सब वो सब ठाट बाट लाखों गुना बढ़िया अगर हम भले ही रेंगते हुए भक्ति कर पा रहे हो. अरे जो कृष्ण के नाम में सुख है, एक नाम कृष्ण का एक तरफ उसको लेने में, और संसार का कोई मोल ही नहीं, कोई हिसाब नहीं लगाया जा सकता. So coming to the translation, so I will pull up it on screen and make retranslation. It's the same one, so no, it's fine. It's the same one, 23rd verse. If you want, can check translation. Mac, would you be okay to read? Hanji bhaiya. The soul can never be cut to pieces by any weapon, nor burned by fire, nor moistened by water, nor withered by the wind. Thank you, Mac. So the soul can never be cut into pieces, nor withered by wind, nor burned by fire, nor moistened. So these are all the properties of soul. ये सारे आत्मा के गुण लक्षण है. क्या कहने का कि आत्मा को कोई भौतिक चीज स्पर्श नहीं कर सकता. स्पर्श ही नहीं कर सकते तो भैया काटना, जलाना, ये सब तो दूर. कोई आत्मा का और भौतिकता का कोई मेल नहीं है, कोई मिक्स नहीं होते. मैटर एंड स्पिरिट नेवर मिक्स टूगेदर, दे नेवर मिक्स टूगेदर. This again in itself is quite inconceivable. Na? The spirit soul, the living entity is residing in this material body, but yet it is aloof from the material body altogether. Had it not been aloof, how can it then leave the body without, say? So it is completely living in the body, yet it is aloof or detached as such from the body. So thing is, matter and spirit, they are completely opposite poles apart altogether. Matter can never touch spirit, and spirit also has got nothing to do with matter. But it is because we falsely identify ourselves with the body, because we falsely create, or because we carry such desires to enjoy independently of Krishna. क्योंकि हमें भगवान नहीं चाहिए ना, तो फिर क्या करें. अब सहज एकदम सरल देखिए, अगर हमें भगवान नहीं चाहिए तो भगवान क्या देंगे फिर हमें, माया ही देंगे ना भाई, है कि नहीं. देखो कृष्णा क्या दे सकते हैं, कृष्णा कृष्णा प्रेम दे सकते हैं हमें. व्हाट कैन कृष्णा गिव टू अस, ही कैन गिव अस प्योर लव, ही कैन गिव हिमसेल्फ फुल्ली टू अस. भगवत धाम दे सकते हैं हमें, और लेकिन वो हमें चाहिए नहीं. इफ वी डू नॉट वांट कृष्णा, इफ वी डू नॉट वांट कृष्णा फुल्ली, वी डू नॉट वांट हिज इन कृष्णा द पर्सन प्रॉपर, हिज कंपनी एंड एसोसिएशन एंड लव एंड फ्रेंडशिप एंड केयर एंड एम्ब्रेस, देन व्हाट विल कृष्णा डू फॉर अस. वेल ही विल, देयर इज द मटेरियल वर्ल्ड ना फॉर अस, देन देयर इज द मटेरियल वर्ल्ड, बिकॉज वी वांट टू बी इन दिस ट्री ऑफ मटेरियल वर्ल्ड एंड from one branch to another, to another, to another. तो हमें माया ही चाहिए, तो फिर इसीलिए माया है भाई. तो spirit, because spirit falsely identifies itself with the body and carries so many then material desires and all, so a cover up has to be given up. A cover up has to be given
sorry, not given up, a cover up has to be given to this spirit soul. And the cover up is this material body, this material consciousness. This material body, this material consciousness, and we live in illusion. We think we are happy, but actually we are not. See this as an example. A hog, pig, na, sewer. Usko kitna ras milta na mal mein, kichar mein, gandagi mein. A hog, pig, sewer or swine. It relishes in dirt, in filth, in mud. लेकिन क्या वो वास्तविक सुख है क्या? वो वास्तव सुख है क्या? हम मनुष्य समझ सकते हैं ना कि देखो यार क्या कैसा क्या जीवन, लेकिन उसको सुअर को वही आनंद में दिखता है, वही दिखता है, क्योंकि उसकी उसकी चेतना ही वहीं तक है. अब हम मनुष्य ये सुअर से तो थोड़ा ऊपर उठ जाए ना, एटलीस्ट हमारे खान पान तो हमें अच्छा ही रखना चाहिए. इधर नहीं, इधर उधर सब जगह मुंह मारते रहे और खाते रहे बस अंट शंट कुछ भी. तो सुअर से तो हम अपने आप को थोड़ा चेतनावास विकास है ना, हम समझते हैं ना. तो वैसे ही और चेतना में विकास लाए, और विकास लाए, देवी देवताओं के गुण आए हम में, कितने सक्षम है, कितने स्वच्छ निर्मल इत्यादि है ही देवी देवता, नो डाउट. लेकिन उससे और ऊपर चढ़े, भक्तों के गुण लेके आए. सो थिंग इज फायर, वाटर, एयर, ऑल दिस थिंग, दे कैन नेवर डिस्टर्ब सोल. दे कैन नेवर डिस्टर्ब द सोल. ओके, लेट्स रीड नेक्स्ट एज वेल, एंड देन मे बी दिस बोथ विल बी मोर aligned, I feel, and we try to understand. So text 24. Achidyoyam adha akledyo soshya evacha nityasarva gatastanur acholoyam sanatana. Diksha, read translation. This individual soul is unbreakable and insoluble and can be neither burned or dried. He is everlasting, present everywhere, unchangeable, immovable, and eternally the same. So this individual soul is unbreakable and insoluble and can be neither burned nor dried. Yeah, इसको ना जलाया जा सकता है, ना भिगोया, ना कुछ भी, गलाया, सुखाया, कुछ नहीं है. He is everlasting, present everywhere, unchangeable, immovable and eternally the same. बहुत गजब का. तो थोड़ा संक्षेप में हम देखिए, वही पक्षी वाला देखिए, हम पक्षी हैं लेकिन हम बस भौतिक सुख के पीछे ही पागल हो रहे हैं. वी आर दैट लिटल टाइनी बर्ड, बट वी आर गेटिंग सो अट्रैक्टेड टुवर्ड्स मटेरियल सेंस एंजॉयमेंट. एंड दिस इज व्हाई वी फील पेन, वी फील स्ट्रगल. Or sometimes we feel happiness, we think we are being happy. Oh, suppose I got a burnt or cut and all. So I feel that pain, I experience that pain and struggle and all because of heavily bodily attachment. Heavily bodily attachment. Otherwise, for the soul proper, there's no material pain or struggle or this. Again, that doesn't mean that devotees will never catch COVID. If we are reading Bhagavad Gita, then do not take this, okay, studying Bhagavad Gita, now I won't get COVID. Oh, I've started doing mala, I've started chanting the names of Krishna, now COVID won't catch me, or I won't get any disease for that matter. No. Thing is, COVID will catch, but then one wouldn't be getting really
upset or heavily affected by it. One won't be just thinking over and over it. No. Otherwise, see, there's one won't be panicking. One won't be panicking. Or agar COVID, if someone doesn't catch COVID also, one won't be like, oh, wow, look, my immunity is very strong. Or yes, the whole pandemic went by, and but I wasn't never affected and all. So likewise, material upheavals meaning संसारी उतार चढ़ाव तो आएंगे ही जीवन में, आएंगे ही आएंगे. अरे कोई समंदर में गिरता है तो उसको छींटे तो पड़ेंगे ना पानी के, नहीं पड़ेंगे क्या? If someone has fallen in an ocean, do you think one can still be dry in an ocean? Is there any chance or scope of one being dry if one has fallen in an ocean? No, one is going to be wet. So likewise, for us as well, living in this material whirlpool, material upheavals are bound to come. इस संसार में रहते हुए संसारी सुख और दुख तो आएंगे ही आएंगे, कष्ट पीड़ा इत्यादि ये सब आएंगे ही आएंगे इस संसार में. किसको नहीं आएंगे, भले ही कोई साधु हो या साधना में नहीं आया हो, है ना, सभी को आएंगे. लेकिन ये है कि जो साधक है, जो साधना में है, उसको वो उससे इतना पीड़ित आविर्भूत नहीं होगा, उससे इतना पीड़ित नहीं होगा वो, उसको इतना वो हाँ उससे उसका ध्यान, उसका चिंतन, उससे इतना उसको इफेक्ट नहीं पड़ेगा. सो द सोल एक्चुअली कैन नेवर बी बर्न्ड एंड ऑल. लाइकवाइज मैटर, दिस इज स्टेबिलिटी. This is having some stability, that externally high inflation, low inflation, but the person is still sober, is still calm. Or in order to come to a fast track progress in Krishna consciousness, we all love fast track, na? We all love fast track, as in, koi line mein bhi khade hain qatar mein, फटाफट हमारा नंबर आ जाए, बुकिंग कर रहे हैं फटाफट फटाफट. तो वैसे ही भक्ति में भी फटाफट आगे आने के लिए, इन ऑर्डर टू कम इन फास्ट ट्रैक इन द प्रैक्टिस ऑफ कृष्णा कॉन्शियसनेस, दैट फ्रॉम डे वन वी अंडरस्टैंड इन बिल्डिंग अप आवर रिलेशनशिप विद कृष्णा, इन बिल्डिंग अप आवर रिलेशन, इवन दो थियोरटिकली, but if we understand and say I belong to Krishna, or I aspire to belong to Krishna, I wish to be under Krishna's folds, I want Krishna in my life. Or kai bar, many times people say like, oh, I want Krishna in my life, huh? Then next thing would be what? Oh, I had that Krishna feeling, I had that Krishna touch, I had that Krishna, oh, you give me that Krishna look, huh? You give me that Krishna feel. You have that Krishna aura. Huh? All these things, तो ये पूरा मायावाद. फिर हम भगवान को एक concept बना देते हैं. कृष्णा को एक concept बना दिया फिर. Then if we speak something continue ना on this, you have that got that Krishna factor. You know, people say ना X factor, Y factor. Then you have got that Krishna factor. I want that Krishna feel and all. Then we would be making Krishna as a concept. Krishna is not a concept. God is not a concept. God is not a word jugglery. God is not a hallucination. God is not a play of words. Bhagavad Gita is never a play of words. Anyatha to kya hai, word jugglery mein phasa do na aram se. कहाँ से कहाँ क्या कुछ बोल के नहीं बाबा. अगर फास्ट ट्रैक प्रोग्रेस में आना है तो गॉड इज अ पर्सन, कृष्णा इज अ पर्सन, एंड वी द सूनर वी स्टार्ट फॉलिंग इन लव विद कृष्णा, द सूनर वी स्ट्राइक अ रिलेशनशिप विद कृष्णा, द सूनर व्हेन वी गो टू टेंपल, टेक दर्शन ऑफ कृष्णा, लिसन टू कीर्तन, लिसन टू हिज पास्ट टाइम्स,
listen to Srimad Bhagavad Gita and we start falling in love with Krishna. पर ये सुख, ये भाव, ये रस हम कब अनुभव करना चाहेंगे संसार में? और क्या किया है जिंदगी भर हमने? क्या क्या झंडे गाड़े हैं बताओ? दसवीं में हमारे कोई 80 नंबर नंबर आ गए, 90-100 नंबर आ गए हो, खाना पीना ये वो, गाड़ी घोड़ा इत्यादि, अच्छा बोलता है, ये करता है, क्या झंडे गाड़ लिए भाई? नथिंग एज सच. और इसका मतलब ये भी नहीं है कि फिर हम कुछ भी नहीं करेंगे. नहीं, सब कुछ करें कृष्ण को प्रसन्न करने के लिए. वी हैव टू डू एवरीथिंग एंड एनीथिंग पॉसिबल टू प्लीज कृष्ण. दैट इज हाउ वी शुड मोल्ड आवर लाइफ. वी शुड ट्राई टू. सो अगेन, फायर एंड ऑल दैट डजंट टच, दैट डजंट मीन ओके इफ आई पुट माई हैंड इन फायर आई वोंट बी बर्निंग. This material body is there. It will have repercussions or it will have reactions. Jalega sharir to jalega na, katega to khun to niklega ityadi. Lekin usse pareshan nahi hona. Aur wo kaise bachenge? Jab hame pata chalega hamara sambandh to Krishna se hai vastavik mein. Aur jab hum us sambandh mein rahenge na, to dekho hum sab kuch sahan bhi karna seekh lenge phir. Aur hame pareshani hogi hi nahi phir. उठ चुके होंगे ना धारणा से, इस समझ से कि मैं कौन हूं. ओके, कोई प्रश्न, जिज्ञासा, एनी क्वेश्चन, कमेंट और एनी थॉट्स और एनीथिंग एनीवन वुड लाइक टू शेयर? ठीक है, तो अगला देखें. हाँ, यही 24 वाला थोड़ा सा और अभी देखते हैं जो भी पढ़ा. हाँ, तो हिंदी में निकालते हैं, हिंदी में भी है 24 वाला. तो सुधा माता जी, आप अनुवाद पढ़िए केवल. सुधा माता जी, अनुवाद पढ़िए. हाँ, पढ़ती हूँ. ये है ना, हाँ. ये आत्मा अखंडित तथा अघुलनशील है, इसे न तो जलाया जाता है, न तो जलाया जा सकता है, न ही सुखाया जा सकता है. ये शाश्वत सर्वव्यापी अविकारी स्थिर तथा सदैव एक सा रहने वाला है. तो देखिए, आत्मा खंडित अखंडित है ना, तो इसको खंड खंड तोड़ा फोड़ा नहीं जा सकता. और देखिए, हम भी अखंडित है किस हिसाब से? एक चीज तो सत्य है ना, भले ही कोई आस्तिक हो या नास्तिक हो, कुछ भी हो, एक चीज से तो हम अपने आप में ही हम अखंडित हैं. कैसे? सुख, सुख और क्या, शांति और क्या, सुरक्षा. हम सभी सुरक्षित अपने आप को अनुभव करना चाहते हैं ना, है कि नहीं? हम सभी अपने आप को शांत में चाहते हैं, अपने आप में ही, अपने आप में ही, अपने आप से ही. और हम सुख भी अनुभव करना चाहते हैं. तो आत्मा का ये है ना, आत्मा शाश्वतता को खोज रही है. कहाँ पे शाश्वत जीवन है? वरना बताओ, मरने का क्यों दुख हो किसी को, क्यों भय भी हो? ये क्योंकि आत्मा के लिए नेचुरल नहीं है ना शरीर बदलते रहना, बदलते रहना, बदलते रहना. तो बड़ा बेचैनी होता है, यार क्या चल रहा है, क्या चल रहा है. फिर नए सेट ऑफ मम्मी डैडी मिले है ना, फिर नया सेट ऑफ घर मिला, फिर नया करो सब कुछ फिर से, फिर हम भी क्या क्या समझ अपनाए और फिर वापस छोड़ो, फिर नए माँ बाप, नए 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 नए. तो आत्मा के लिए ये शाश्वतता की खोज में है. आत्मा वास्तविक सुख की खोज में है.
आत्मा हमेशा सुरक्षित रहना ही चाहती है, क्योंकि उसके स्वरूप में, उसके स्वभाव में ऐसे ना। तो कृष्ण के संग में, कृष्ण के चरणों में अगर हम रहें, भगवान का भजन करें, नाम जप करें, तो हमेशा आनंद पाएंगे, हम हमेशा अपने आप को सुरक्षित पाएंगे, हमेशा ज्ञान में हम रहेंगे। और यही करते करते हम भक्त बने तो फिर भगवान को ही पाएंगे, है ना। जो कर्मी होते हैं वो कर्म को ही पाते हैं। कर्मियों का क्या क्या मिलेगा अंत में? कर्म ही मिलेंगे भाई, अच्छे कर्म या बुरे कर्म भोगो चलो, है ना। दुख तो भोगना तो चलो दुख है, सुख भोगना कौन सा सुख है, वो भी दुख ही है, बंधन ही है। ज्ञानी अपने ज्ञान में बिक जाता है, ज्ञानी अपने ज्ञान, कर्मी को अपने कर्म से बन जाता है वो, है ना। कर्मी अपने कर्म से बन जाता है, कर्मी अपने कर्म से बंधा है ना। और क्या, ये ज्ञानी अपने ज्ञान से बंधा है, उसको ज्ञान का बड़ा, ये ज्ञान वो ज्ञान इधर उधर, ज्ञानी ज्ञान से भटक जाता पूरा या बन जाता है बस, या उसमें वो अपने आप को संभाल लेता है, सीमित हो जाता है, ज्ञान में अपने आप को संतुष्ट कर देता है, बांध लेता है, कवर कर लेता है। योगी अपने योग से, है ना, सिद्धियों से, इतना योग सिद्ध हूँ मैं, ऐसा ब्रह्मचारी हूँ मैं, ये हूँ वो हूँ, है ना, इतना तपस्या, तपस्वी अपनी तपस्या से, इतने मौन व्रत किए मैंने, इतनी तपस्या करी, ये किया वो किया, तो उन सब से बंधे हुए हैं, सब से बन जाते हैं। लेकिन भक्त जो है, भक्त भी बंधा है, भक्त बंधा है कृष्ण के प्रेम से, कृष्ण के साथ प्रेम में ही, व्यवहार में ना, सुहृद भाव से, कृष्ण के चिंतन में, कृष्ण के गुणगान में, कृष्ण को सुख प्रदान करने में। भक्ति का मतलब ही यही है, कृष्ण को सुख प्रदान करना, वही भक्ति है। कृष्ण के सुख का चिंतन, यही दिव्य चिंतन है। वो क्या चिंतन जिसका हम चिंतन करके भी ठाकुर जी प्रसन्न ना हो, कैसा वो चिंतन है? दिव्य नहीं है वो चिंतन। तो भक्त भी बंधा हुआ है लेकिन कृष्ण के सुख से, कृष्ण के दर्शन अभिलाषा से, कृष्ण की प्रेम में ही सेवा से। तो आत्मा अखंडित है, हम अखंडित है, हम खंडित नहीं है। शरीर खंडित होता है, ये तो भौतिक है ना, मैटर है जो खंडित होती है, अघुलनशील है। मतलब आत्मा को आप ऐसा नहीं है कि कहीं पे होता है ना मिक्सी या जूस या घोल दिया, इसके साथ ये मिक्स कर दो, मिला दो, हो गया जी खिचड़ी। आत्मा का ऐसा नहीं, आत्मा तो वास्तव में कृष्ण की ओर ही है, कृष्ण को ही खोज रही है। इसे न तो जलाया जा सकता, न ही सुखाया जा सकता। ये शाश्वत सर्वव्यापी, सर्वव्यापी कैसे, ओतप्रोत इस शरीर में ही हम आत्मा ना, इस शरीर में वास कर रहे हैं। और ओत, अब जैसे सर्वव्यापी, सर से नख से लेकर सर तक सर्वव्यापी ना, और वो ही कृष्ण के ही लालसा के लिए, जाने या अनजाने में। अविकारी, विकारी मतलब जो परिवर्तन हो जाए, जिसका विकार हो, बदलाव, बदलाव। और विकार से कहने का अर्थ थोड़ा कि जिसका निचली ओर की ओर बदलाव, झुकाव, विकार हो। लेकिन आत्मा का अविकार, आत्मा अविकारी, आत्मा का कोई विकार नहीं है, क्योंकि भाई आत्मा तो कृष्ण के साथ सुख में, प्रेम में, संबंध में बनना चाहती है ना, तो उसमें विकार नहीं, उसमें वृद्धि है, वृद्धि बढ़ोतरी है। आत्मा स्थिर है क्यों? कृष्ण से शाश्वत संबंध है ना, तो आत्मा को कुछ और अलग से नहीं चाहिए कुछ। स्थिरता का मतलब ही है ना कि भाई स्टेबल आदमी, अब उसको कुछ नहीं चाहिए, जो उसको रख रखाव के लिए चाहिए वो है उसके पास। अस्थिर आदमी वही है जिसके जिसके पास रख रखाव के लिए ठीक ठिकाना नहीं है, है ना, जिसको लगता है भाई व्यापार में ऊपर नीचे चल रहा है, जॉब नहीं है, तो अस्थिरता है समझे।
नौकरी नहीं, कारोबार नहीं है, स्वास्थ्य ठीक नहीं हो तो अस्थिरता इत्यादि। लेकिन अगर हम कृष्ण के साथ हमारे संबंध में रहे ना, तो फिर स्थिरता है जीवन में, पूरा का पूरा, पूरी स्थिरता है फिर। तो आत्मा वही, या आत्मा के दर्शन है और हमारा ही परिचय, हमारा ही दर्शन। भगवान देखिए हमारे बारे में कितना बता रहे हैं, तथा सदैव एक से रहने वाला, एक सा रहने वाला। हम शरीर ही बदल रहे हैं, लेकिन चेतना से हम, आत्मा से हम हमेशा वही है ना। अभी देखो हम सब भी एक समय रहा होगा, हम सब 10 साल के थे, है कि नहीं? हम 15 साल के रहे होंगे, 18-20 साल के भी। वो शरीर तो अब नहीं रहा, लेकिन मैं बदल गया क्या? आज मैं बदल गया हूँ क्या? हमारी चेतना में या तो विकास हुआ होगा थोड़ा, या चेतना हमारी दूषित हुई होगी। इतना तो पक्का हुआ है, या तो हमारी चेतना में विकास आई होगी, या चेतना और दूषित हुई होगी। लेकिन जो आत्मा है वो तो सदैव एक सा रहने वाला ही है, एक सा रहने वाला है। तो भगवान समझा रहे हैं कि हम मैटर नहीं है, वी आर नॉट मैटर। सो इफ वी आर नॉट मैटर, देन मैटर विल नॉट हैव अ मच एक्सेस या से ओवर अस, है ना। मैटर विल नॉट हैव अ ह्यूज इन्फ्लुएंस ओवर अस, बिग इन्फ्लुएंस। नो, वी आर नॉट मैटर, वी आर स्पिरिट, and it is only spirit which can satisfy us. इसको जलाया, कटाया इत्यादि उसी प्रकार से जब हम, लेकिन अब आत्मा के स्वभाव स्वरूप में कैसे हैं? तो नाम जप करके, है ना, यही भक्ति के अंगों को अंगीकार करके, श्रवणम, कीर्तनम, विष्णु स्मरणम, मुख्य रूप से भागवतम के सप्तम स्कंद में प्रहलाद महाराज हमें समझाते हैं, नवविधा भक्ति के नवविधा भक्ति ना, नौ प्रोसेसेस भक्ति के, तो उनको, उनका अनुशीलन करते हुए जब हम भजन भक्ति करें, ये आत्मा का विलास, आत्मा का सुख, आत्मा का कार्य ये है। ठीक है, कोई प्रश्न, जिज्ञासा या कुछ कहना चाहें? भैया वो जो अभी आपने बताया ना, मतलब नवधा भक्ति जो जो नौ भक्ति के मतलब जो विधि विधान होते हैं जो कहते हैं उसको, तो अभी मैंने कल शायद एक श्लोक पढ़ा था जिसमें कुछ मतलब कुछ चीजें लिखी थी, जैसे श्रवण श्रवण कीर्तन और एक था अर्चा विग्रह, वो मुझे समझ नहीं आया अर्चा विग्रह क्या होता है। तो श्रवणम कीर्तनम ना, श्रवण करना, सुनना। हाँ देखो, कीर्तन, कीर्तन मतलब क्या, कीर्ति, गुणगान करना, तो वो सुनेंगे तब तो गुणगान करेंगे ना भाई। तो श्रवणम कीर्तनम, फिर जो गुणगान किया उसका फिर हमारा स्मरण भी होगा, होना चाहिए ना, भगवान हमें याद आने चाहिए खूब से खूब, तभी संसार फीका लगेगा। ठीक है, श्रवण, श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम, फिर क्या, पाद सेवनम, भगवान के चरण कमल की सेवा, मतलब चरण कमल की सेवा, हाँ ठीक है, चरण कमलों की, भगवान के मंदिर में जाना, सेवा करना इत्यादि, और भगवान आप कितने दयालु कृपालु, उस भाव से वैसे सेवा करना, भगवान की भगवत्ता, भगवान की भगवत्ता, कहाँ भगवान आप, कहाँ मैं, मेन नहीं, और भगवान की महिमा का गुणगान इत्यादि। तो वैसे पाद सेवनम, फिर अर्चनम, वंदनम, भगवान की स्तुति गाना, स्तुति गाने चाहिए हमें, भगवान बहुत पसंद होते हैं। अब देखिए स्तुति से, अब हम बहुत बद्ध जीव हैं, हम नितांत ही, हम बहुत ही बद्ध जीव हैं, तो हमें कोई इतना अपने आप को ये नहीं बनाना चाहिए कि मैं कृष्ण के लिए, देखो मैं श्लोका लिख रही हूँ, मैं कोई कविता या स्तुति गा रही हूँ कृष्ण के लिए, है ना, ये मैंने स्तुति बनाई है ना। हमें तो जो कुंती महारानी की प्रार्थना है, कुंती स्तुति आती है ना भागवतम के प्रथम स्कंद में 8वें अध्याय में,
फिर नवे अध्याय में भीष्म स्तुति आती है, भीष्म पितामह की स्तुति आती है, और भी ऐसे ऐसे कई स्तुतियां हैं। अष्टम स्कंद में गजेंद्र मोक्ष गजेंद्र जी स्तुति गाते हैं, तो इन स्तुतियों को गाना, इन प्रार्थनाओं को गाना चाहिए। जो आचार्यगण छोड़ के गए हमारे लिए, वो हमारा प्रसाद होना, प्रसाद है हमारे लिए, जो और शुद्ध भक्त ने गाया है तो वो स्तुति गाना, फिर वंदना है ना, और ये दास्यम साख्यम, दास्य भाव में भगवान की सेवा करना, सखा भाव से भगवान की सेवा करना, आत्मनिवेदनम, अपना सर्वस्व समर्पण करना कृष्ण के लिए, सर्वस्व। वैराग भी यही वैराग है क्या, कि सब कुछ कृष्ण के लिए, यही तो वास्तव वैराग है। ये क्या त्याग या वैराग कि भाई हम नंगे होके बैठ गए और मौन धारण कर लिया, या हम कुछ नहीं करेंगे, वो हम ना खाएंगे पिएंगे कुछ नहीं, हमने ये हमने इतना त्याग दिया, इतना त्याग दिया कि हम हिमालय की चोटी में चले गए, इतने त्याग दिया हमने, हमने घर छोड़ दिया, देखो स्कूल कॉलेज पढ़ाई त्याग दी हमने, कारोबार त्याग दिया, सब कुछ त्याग दिया हमने। अब भाई सब कुछ त्याग के भी कहाँ जाओगे, कहाँ कहाँ आश्रय लोगे, गुफा में ले रहे हैं, वो गुफा क्या कृष्ण की नहीं है क्या, जमीन के अंदर आश्रय ले रहे हैं, वो क्या कृष्ण की नहीं है क्या, जमीन पहाड़ में चले गए ऊपर, वो क्या कृष्ण का नहीं है क्या। त्याग ना क्या है, वैराग वास्तव में ये है, सब कुछ कृष्ण पे समर्पण, सर्वस्व भगवान गुरु गौरांग की सेवा के लिए करना। तो अब आपके प्रश्न है ना, अर्च विग्रह अर्चनम है ना, तो भगवान विग्रह, विग्रह मतलब शरीर ना, तो भगवान एक पुरुष है, दिव्य पुरुष, अर्चना उनकी, अर्च विग्रह रूप से सेवा करना। भारत में सामान्य रूप से कहते हैं ना क्या, मूर्ति पूजा, मूर्ति, बोल दो, इतना सुंदर शब्द नहीं है मूर्ति पूजा या मूर्ति, क्योंकि उसमें सामान्य रूप से भारत में क्या भाव आता है ना, मूर्ति पूजा, और ठीक है पत्थर की मूर्ति, तुम लोग पत्थर को पूजते हो ना, और तुम लोग लकड़ियों को पूजते हो ना, लकड़ी की मूर्ति, तुम लोग मिट्टी को पूजते हो ना, मिट्टी का एक तुम लोग बना देते हो आकार, और उस आकार को पूजते हो ना, पत्थर से एक आकार बना दिया, मार्बल से एक आकार बना दिया ना, काट लकड़ी से आकार बना दिया और उसको पूजते हो ना। तो ये ऐसा नहीं है, मिट्टी पत्थर की मूर्ति को नहीं पूजते हम ये ऐसे, अर्च विग्रह क्या, भगवान के प्राण प्रतिष्ठा के साथ ये स्थापना करना, अर्च विग्रह रूप में ना, राधा कृष्ण को, गौर निताय को, नरसिंह भगवान को, सीताराम लक्ष्मण हनुमान जी को, जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी को, तो इनके प्राण प्रतिष्ठा रूप से इनको स्थापना करना मंत्रों का उच्चारण करके। और वो कौन करते हैं, शुद्ध ब्राह्मण वैष्णवगण है ना, वरिष्ठ वैष्णवगण, जो भगवान को अपने भक्ति से, भगवान को अपने रिक्वेस्ट से आह्वान कर लेते हैं है ना, नाम जप के माध्यम से, मंत्रों उच्चारण के माध्यम से, तो भगवान आ जाते हैं और प्राण प्रतिष्ठा से भगवान उसमें धारण कर लेते हैं। सभी कुछ अचेतन है ना, लेकिन भगवान को उसमें बुला के वो फिर मूर्ति ऐसी नहीं है कि अच्छा ये पत्थर की काट की मूर्ति है, लकड़ी की मूर्ति है ना, साक्षात ठाकुर जी विराजमान है। वैसे ही सभी जगह कृष्ण की शक्ति है, कहाँ नहीं है बताइए। वो बोलते ना हिरण्यकशिपु, क्या खंभे में है तुम्हारा कृष्ण, अरे भाई कहाँ नहीं है, भगवान हो गए ना प्रकट। भगवान के लिए क्या प्रकट अप्रकट, भगवान तो है ही सब जगह, बोला खंबे से तो आ गए भाई। भगवान को कोई वो थोड़ी ना चाहिए, कोई द्वार या कुछ ऐसा, सभी जगह है भगवान, बस प्रकट हो गए। ये थोड़ी ना भगवान को उठ के निकल के फिर कहीं आना पड़ा, पहले उस खंबे में अपने आप को फिट करना पड़ा, और हाँ भाई अब मैं अब थोड़ा हिरण्यकशिपु आधा घंटा दो मैं अभी आ रहा हूँ, और अपने आप को एक खंबे में डाल देता हूँ, फिर तुम नोक नोक करना और मैं खंबे से बाहर निकल आऊंगा, फिर हम खेलेंगे। हाँ ऐसा थोड़ी ना, तो भगवान तो सब जगह, प्रहलाद की मान है ना, भक्तों का मान रखते हैं भगवान, तो भक्तों प्रहलाद की मान की रक्षा करी, प्रहलाद के भक्ति की रक्षा करी,
तो उसी प्रकार से अर्च विग्रह से भी ना वरिष्ठ वैष्णव गुरु महाराज इत्यादि वो मंत्रोच्चारण करके भगवान का आह्वान करते हैं। और हाँ, अब हमारी कृपा के लिए देखिए कृष्ण कितने दयालु हैं, हमारी कृपा के लिए कृष्ण मूर्ति रूप में भी आ जाते हैं, अर्च विग्रह रूप में आते हैं और हमारी सेवा स्वीकार करते हैं, हमारी सेवा स्वीकार करते हैं और उससे हमारे जीवन में कल्याण शुद्धता आती है। और इसका मतलब ये नहीं है कि भाई ये अब हम शुद्ध हो गए तो अब मूर्ति पूजा बंद कर दो या विग्रह की पूजा करने कोई आवश्यकता नहीं है, भोग लगाना ये वो। ये तो एक कई लोग ऐसा बोलते हैं कि ठीक है तुम्हारा ध्यान नहीं होता ना, तो तुम्हें 24 घंटे बहुत कुछ करने को है, तुमसे ऐसे शांत बैठा नहीं जाता या तुमसे ज्ञान इतना हुआ नहीं जाता, तो चलो ठीक है ये लो मूर्ति और खेल लो मूर्ति से, है कई ऐसे ही बोलते हैं वास्तव में कि खेलो मूर्ति से, मतलब इसको मूर्ति को खिला दो पिला दो और तुम उसमें लग जाओगे, एंगेज हो जाओगे और फिर जब तुम्हारा फिर थोड़ा फोकस ठीक हो जाएगा तो छोड़ दो उस मूर्ति को, फिर मूर्ति क्या चाहिए। ये बेवकूफों की बात है, मतलब वास्तव में ये क्या बोलते हैं व्यवहार ना। कृष्ण अगेन ब्रह्मा जी क्या कहते हैं, ईश्वर है परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह, विग्रह है ना, कैसा विग्रह है कृष्ण, कैसा उनका वपू या है शरीर या काया कहे, कैसे है कृष्ण सच्चित आनंद, घनश्याम है पूरी सच सच ये शाश्वतता की है ना, ज्ञान की और आनंद की पूरी मिश्री घोल के उसका पूरा स्रोत्र है भगवान सच्चित आनंद विग्रह नादिर आदिर गोविंद सर्व कारण कारण। तो ये विग्रह की सेवा यही है, विग्रह की सेवा घर में हो मंदिर में करते ना प्राण प्रतिष्ठा से विग्रह की स्थापना और फिर उनका सेवा करी जाती है। तो भगवान को भोग लगाना, श्रृंगार करना, अभिषेक करना भगवान का, स्तुति कीर्ति गाना, सुलाना भगवान को, उठाना इत्यादि, वो संबंध में वो व्यवहार में आना। और बहुत भाग्यशाली होते हैं मंदिरों में जो पुजारी ना, जो वैष्णवगण हरि नाम से दीक्षित और उसके बाद आपके ब्राह्मण दीक्षा जिनकी हो रखी हो गायत्री मंत्र में जो दीक्षित हो, तो वो भगवान के कितनी क्लोज प्रॉक्सिमिटी से भगवान की सेवा कर सकते हैं ना, वो करते हैं भगवान को पंखा जलाना, भगवान को भगवान के लिए भोग बनाना और फिर भोग लगाना भगवान को, श्रृंगार करना इत्यादि, कितनी क्लोज प्रॉक्सिमिटी से वो कर सकते हैं। तो वो बहुत अंतरंगा भाव की शक्ति ये सेवा है। तो ये वो सेवा कि भाई नाम जप करके हम क्या भगवान के साथ संबंध में बनना ना, तो ये संबंध में बनना है भगवान के साथ। और फिर ऐसा नहीं है कि जब कभी हम मुक्त हो गए या हमें बहुत भक्ति आ गई तो इनको छोड़ देना, नहीं बाबा एक्चुअली इनको और ही करना है, तभी पता चलेगा कि हाँ हम भक्त बन रहे हैं। और अल्टीमेटली फिर भगवान देखेंगे ना कि हाँ ये मेरे सेवा में कितना परायण है, कोई दूरी नहीं है। वैसे भी विग्रह से भी कोई दूरी नहीं है, विग्रह से भी भगवान तो संबंध रखते हैं ना एकदम। तो एक थोड़ा सा लौकिक व्यवहार में ये एक प्रकार का भगवान का एंटीना या नेटवर्क पकड़ने वाली बात है, एक प्रकार का है। और हम किसी पत्थर को ऐसे तो पूछते नहीं है ना, कोई रास्ते में अभी देखो देखिए गए कहाँ गए हम, ये बाजार गए, चांदनी चौक गए जी, और वहाँ ये कृष्ण की मूर्ति थी ले आए घर पे और ऐसे करके, नहीं ठीक है ले भी आओ भले, लेकिन फिर प्राण प्रतिष्ठा से ना मंत्र उच्चारण करके उनका उनका आह्वान करें। जैसे प्रभुपाद बहुत बढ़िया बढ़िया उदाहरण देते हैं, बताते हैं, कोई भी नोट 10 का नोट का काम कर देता है क्या, 10 का नोट का नोट काम करेगा ना, 10 के नोट का, और तो नहीं जो सरकार के द्वारा मान्यता हो जिसकी, उसी नोट की सरकार के द्वारा मान्यता, तो कैसे पता चले हाँ भाई ये सरकार के द्वारा मान्य प्रिंटेड है, ऑथोराइज्ड है, जेन्युइन है, प्रॉपर है, तो ये चलता है। और उसको हम दुकान में देते हैं और फिर हम सामान भी ले सकते हैं ना,
उसी प्रकार से हम हर एक कागज, अब है तो देखो कागज का ही, वो नोट भी दूसरा भी कागज का ही है, स्याही डली हुई है। अब मैं भी ABCD कुछ नंबर वंबर डाल के बना दूं, अगर ले लोगे क्या, या दुकानदार ले पाएगा क्या, उससे कुछ हो पाएगा व्यवहार आदान प्रदान? नहीं हो पाएगा। तो हर ये पत्थर या मूर्ति या ऐसा नहीं है कि हाँ भाई हम पत्थर को पूछना होता तो भैया तुम्हारे अपने हमारे ही घर में क्या पत्थर की कमी है क्या, बताओ, दीवार को ही फिर पूछ लेना है कि नहीं, मिट्टी की कमी है क्या, फिर किसकी कमी ना। लेकिन इस प्रकार से भगवान को पूजा जाता है और ये भगवान की सेवा है। तो ये कहीं ना कहीं मैं आपके प्रश्न को समझाता है क्या? हाँ जी भैया, व्यवहार की बात है, भगवान से व्यवहार में बनने के लिए, सेवा में बनने के लिए, सेवा से ही व्यवहार है, और व्यवहार में बंधेंगे तो और सेवा करेंगे, पूरा सर्कल है सब। ठीक है, और कोई प्रश्न, जिज्ञासा या कुछ कहना चाहो? ओके, तो अगला श्लोक देखते हैं। बहुत ये 24वां भी देखिए, जो भी इससे ऊपर पड़े थे बहुत गजब गजब के वास्तव में। शाश्वत सर्वव्यापी अविकारी स्थिर तथा सदैव एक सा रहने वाला, फिर से ना, अगर कोई केवल इनका अनुवाद ही पढ़े इत्यादि, कितनी शांति पाएगा, कितना शांति पाएगा। और यही दर्शाता है ना कि ये सत्य है, ये सत्य है, कोई परिकथा या उस हिसाब से नहीं है। ये कहने को कोई परिकथा भी शान दिला दे, हाँ भाई चाचा चौधरी टिंटिन और क्या कॉमिक बुक पढ़ के इत्यादि, लेकिन वो कहीं आगे जीवन में बढ़ाता नहीं है, वो फंसा ही देता है बस। अव्यक्तोयम अचिंत्योयम अविकार्योयम उच्यते तस्मात् तस्मादेवं विदित्वेन नानुशोचन्ति नानुशोचन सोचति अर्हसि। प्रीति आप आए हुए हो क्या, पढ़ पाओगे क्या? हरे कृष्णा। तो अनुराधा माता जी आप पढ़े, पढ़ पाओगे तो? यह आत्मा अव्यक्त अकल्पनीय तथा अपरिवर्तनीय कहा जाता है, यह जानकर तुम्हें शरीर के लिए शोक नहीं करना चाहिए। क्या सुंदर भगवान अर्जुन को होता ना, क्या बोलते ना वो राइड, और भी क्या ना कि भाई अम्यूजमेंट पार्क में गया क्या राइड में, या ये स्टोरी सुनी, ये पिक्चर देखी इत्यादि, क्या राइड थी वो, वाओ क्या राइड। तो भगवान अर्जुन को ऐसे ही राइड में लेके जा रहे हैं, देखे ये आत्मा अव्यक्त अकल्पनीय। अकल्पनीय से कहने का मतलब ये नहीं कि भाई इसकी कोई कल्पना नहीं है, इसकी कोई देखे ना। अब ये देखो, जो देखे जो भगवान की व्यवहार में और नहीं है और ना आना चाहे, वही ऐसी बात है क्या? ओ आत्मा, आत्मा तो अकल्पनीय, बड़ी सेंटिमेंटल सेंटिमेंटल टाइप है ना, ओ ये तो अकल्पनीय है, ये है वो है, इसकी कोई इनडेफिनिट है इनफिनिट है क्या आपके, इसका तो कोई दर्शन नहीं, इसका तो कितना ही बताएं कमी है। अकल्पनीय से कहने का आशा, कहने का मतलब इसको भौतिक कल्पना के अंदर नहीं बांधो भैया ना, इट इज इनकंसीवेबल। तो देखिए आत्मा है, इसको कोई प्रूव नहीं कर सकता, ये तो हम लॉजिक और कुछ दृष्टांत इधर उधर देख के अपने आप को
समझा रहे हैं हमारी श्रद्धा को बिल्ड करने के। प्रमाण तो यही है, भगवान बोल रहे हैं, शास्त्रों में दिया हुआ है, ये प्रमाण है। और फिर इसको जीवन में उतारा, अनुभव में लेके आए, प्रैक्टिस करें ना। अभी तक कई बोल सके ना, भाई शास्त्रों में दिया ऐसे ही मान ले क्या, ये वो तो होता ना भाई। कई लोग देखो डांस स्कूल कोचिंग जाते हैं, कहाँ कहाँ जाते हैं ना, तो बोलते हैं ना पहला 15 दिन की फीस माफ है, कोई ऐप डाउनलोड करो, ये करो ट्रायल बेसिस में, तो तुम्हें 3 महीने के लिए छूट है इत्यादि। और फिर देखो, तो उसी हिसाब से अप्लाई करो ना ये ज्ञान को, पढ़ें इसको, अनुशीलन करें। पढ़ने से क्या होगा, कृष्ण के स्मरण करना, मन मना भाव मद भक्तो मद याजी माम नमस्कारो, कृष्ण को प्रणाम करना, नमस्कार करना, स्मरण करना, गुणगान करना, भक्तों का संग करना उससे। और फिर देखिए भक्ति आपको आती है कि नहीं आती, जीवन में आएगी आएगी। तो अव्यक्त, अव्यक्त मतलब अप्रकट या अनमैनिफेस्ट है। अप्रकट मतलब ये कोई मटेरियली बनाया नहीं गया है, और ना ही इसको कोई मटेरियली ऐसा बनाया जा सकता है, या मटेरियली इसका कोई चिंतन समझना। मैटर से ये परे है। अकल्पनीय मतलब इसमें कोई भौतिक लेश, भौतिक सोच, भौतिक समझ नहीं लगानी चाहिए। अपरिवर्तनीय है ना, अपरिवर्तनीय मतलब ये परिवर्तनशील नहीं है। हम संसार में कैसे हैं, हमारी बताऊं वास्तव में वैश्यावृत्ति है ना, परिवर्तन होने वाले इधर उधर इधर उधर, कहाँ कहाँ हमारा कितना भटका हुआ है। लेकिन आत्मा तो कृष्ण की खोज में ही है, हम भी कृष्ण की खोज में ही है, उस शाश्वत सुख के लिए, उस शांति के लिए, उस सुरक्षा के लिए। ये जानकर तुम्हें शरीर के लिए शोक नहीं करना चाहिए। तो अर्जुन सारा कुछ, उनके जो कारण थे युद्ध नहीं करने के, वो सब शरीर को लेके थे ना, सब कुछ शरीर के संबंध में भगवान बता रहे थे। लेकिन ये जो है, ये आत्मा का दर्शन भगवान दे रहे हैं। तो जब आत्मा का परिचय, ऐसी बात है देखिए, जब आत्मा का परिचय हमें मिल जाएगा ना जीवन में, और उस परिचय में अपने आप को स्थित करना है ना, तो वो कैसे आएगा, नाम जप करते हुए, भगवान का नाम जप करते हुए है ना, कीर्ति गुणगान संबंध बना के भगवान की सेवा करने में। तो फिर ये शरीर के प्रपंच में हम नहीं रहेंगे, शरीर के आवेश हम छूटते रहेंगे। अन्यथा तो भैया भूत पकड़ा हुआ है हमें, पूरा का पूरा भूत पकड़ा हुआ है, हमने खुद ही पकड़ा है भूत को, हमने खुद ही अपने में ये भूत डाल रखा है। क्या मजा मजा मजा, सुख सुख सुख, और मजा सुख हम कहाँ देखते हैं, या तो गाड़ी में या साड़ी में है ना, इन्हीं चीजों में, पता ही नहीं तो इसके बाहर कुछ है क्या, कहाँ देखते हैं इसके बाहर कुछ। छोटा सा तो जीवन है, कितना बड़ा जीवन बताइए, 80-90 साल, हद से ज्यादा 100 साल, 80-90 साल भी पकड़े। अब उसमें बचपन तो ऐसे ही बीत गया भाई, बचपन में ही बीत जाता है, कितनी विडंबना देखिए। आदमी बच्चा 10-12 साल का हुआ तो चलो खेल कूद इत्यादि ठीक है, और फिर जैसे 8वीं 10वीं में आओ तो लग गया भैया ट्यूशन ट्यूशन जाने में, ट्यूशन ट्यूशन खेलने में पूरा, कोचिंग। और आजकल तो भैया स्कूल की पढ़ाई नहीं, ये भी करो वो भी करो, पता नहीं क्या 12वीं तक ये सब वो सब में, और उतने में ही 10वीं 12वीं में आ गया, तो भैया फिर आ गया ना फोन हाथ में आ गया, सब कुछ आ गया हाथ में, इंटरनेट आ गया हाथ में। एक बार किसी के इंटरनेट हाथ में आ जाए फिर वो बच्चा हाथ आने वाला रहता है क्या बताओ। फिर मेरे को अभी MBBS पढ़नी है, लॉ की पढ़ाई करनी है, CA की पढ़ाई करनी है, ये पढ़ना है, ये करना है, यहाँ कोचिंग वहाँ जाना है, ये फलाना ढिमकाना, कितना भागवत गीता अभी समय नहीं है जी, अभी I'm too busy, I'm doing something important है कि नहीं। ओ मैं इतना बिजी हूँ, मैं बहुत इंपॉर्टेंट कर रहा हूँ कुछ, मेरे को कुछ और जीवन में प्रायोरिटीज है, कुछ बढ़िया, कुछ बेटर, कुछ हाई करना है, अचीव करना है, ये सब वो सब। फिर काम धंधे करने लगो तो काम धंधे में, भाई हम तो कामकाज के लोग हैं, हमारे पास कहाँ समय, ये भागवत गीता तो तुम लोग मंदिर वालों पढ़ो भाई है ना, हमारे पास कहाँ समय है। हाँ भाई, और ये
बीच में कौन जाता है, आप हम मंदिर वाले जाते हैं ना, मॉल में कौन समय बिताता है, मंदिर वाले बिताते हैं ना, पिक्चरों में इधर उधर में, कहाँ कहाँ नहीं बताओ। दो दो घंटा दूर जाएंगे ढाबे में खाने के लिए, वो भी पता नहीं कैसी रोटी कैसा खाना, लेकिन उसको चखने के लिए। रात रात कितना लेट सोना ये वो, लेकिन भागवत गीता के लिए समय नहीं। तो खैर व्यापार, फिर एक बार ये शादी और हो जाए तो फिर वैसे है ना, घर परिवार संभालने में ये सब में, और फिर और बढ़ते रहो। फिर 40-50 के बाद, जब 40 तक ही कोई इतनी रुचि या नहीं क्रियान्वित किया उसको, तो बस फिर तो वो कोई कच्ची श्रद्धा बस कच्ची ही रह जाएगी, कच्ची श्रद्धा फिर कच्चे बन के ही रह जाएगी। लेकिन अगर ये आत्मा का जो विलास में हम लग गए, भागवत गीता का श्रवण, नाम जप इत्यादि, तो इस शरीर के प्रपंच से हम इतने प्रभावित नहीं होंगे, प्रभावित नहीं होंगे। खोने को हमारे पास कुछ नहीं है, पाने को बहुत कुछ है। भगवान भगवान पाने को लिए है ना, खोने के लिए क्या है भाई। लेकिन अपनी चेतना को ना खोए हम, जो हमारा ये साधु संग है उसको नहीं खोए, वरना तो बहुत बिखरा हुआ है, भटका हुआ है। ठीक है, कोई प्रश्न है, जिज्ञासा या कुछ कहना चाहो। तो ये अकल्पनीय आत्मा को कोई सुख नहीं है, दुख नहीं है, आत्मा को कोई मान सम्मान नहीं है, वो सब संसारी आकलन से, यही सब भगवान बता रहे हैं। देखिए कि नैनम चिंदन्ति शस्त्राणि ना, कि तुम्हें कोई काट नहीं सकता, चला नहीं सकता, भिगो नहीं सकता, इत्यादि इत्यादि है, और क्या कुछ खंड नहीं किया जा सकता, अकल्पनीय। तो उसी प्रकार से आत्मा के लिए कोई संसारी मान सम्मान अपमान ये सब नहीं है, ये तो हम मिथ्या, हमें लगता है हमारे बेटे ने हमारे साथ बुरा किया, हमारी सास ने बुरा किया, हमारा मैनेजर खराब कर रहा है, हमारा पड़ोसी ये वो, ये सब हम मिथ्या या अपने आप को शरीर मानते हो ना, देहात्म बुद्धि में इतने मिस आइडेंटिफिकेशन में, तो हमें क्या लगता है ये मकान हमें सुख बना देगा, ये मकान हो जाए तो सुख हो जाऊंगा, ये हो जाए वो हो जाए। ठीक है, अब मकान चाहिए भाई, दोनों चीज चाहिए ना, दोनों चीज चाहिए, शरीर है तो फिर रोटी कपड़ा तो चाहिए, रोटी कपड़ा मकान। लेकिन जो न्यूनतम शरीर के निर्वाह के लिए सुख में शांति में चले, उतने में हम रहे ना, जैसे वो बता रहे थे ना किरण माता जी, क्या पिंजरा और तोता, जिंदगी भर तो हम यही कर रहे हैं ना, पिंजरे के ही देखभाल, उसी के पहुंचने में, साफ करने में, चमकाने में लगे। ओ ये पिंजरा नहीं, तोते को शायद ऐसा पिंजरा ला दूं खुश हो जाएगी, क्या ये ड्रेस नहीं वो ड्रेस ले आऊं, ये पेन नहीं वो पेन खरीद लूं, ये फोन नहीं वो फोन खरीद लूं, ये सही, बस तो पिंजरे को हम चमकाने में बस लगे, छोटा पिंजरा बना लूं, बड़ा बना लूं, ऐसा बना लूं, ऐसा बना लूं। अरे पिंजरे को इतना खिलाओगे, ठीक है पिंजरे को भी देखभाल तो करना है ना, करना चाहिए, लेकिन भाई आत्मा का भोजन तो दो, मुख्य तो आत्मा का भोजन होना चाहिए ना। ठीक है, अगला देखें क्या। ओके, एक और पढ़ते हैं। अथ चैनम नित्य जातम नित्यम वा मन्यसे मृतम तथापि त्वं महाभावो नैनम शोचितम अर्हसि। तो अनुजा, यू रीड ट्रांसलेशन। किंतु यदि तुम यह सोचते हो कि आवाज नहीं आ रही आपकी, एटलीस्ट मेरे को तो नहीं आ रही। बरपट पढ़ो।
तो अनुवाद ही पढ़िए, आवाज नहीं आ रही थी मेरे को पहले। अच्छा फिर से पढ़। किंतु यदि तुम ये सोचते हो कि आत्मा अथवा जीवन का लक्षण सदा जन्म लेता है तथा सदा मरता है, तो भी हे महाबहु, तुम्हारे शोक करने का कोई कारण नहीं है। धन्यवाद। महक आप पढ़िए तात्पर्य। सदा से दार्शनिकों का एक ऐसा वर्ग चला आ रहा है जो बौद्धों के ही समान ये नहीं मानता कि शरीर के परे भी आत्मा का स्वतंत्र अस्तित्व है। ऐसा प्रतीत होता है कि जब भगवान कृष्ण ने भगवत गीता का उपदेश दिया तो ऐसे दार्शनिक विद्यमान थे और लोकायतिक तथा वैभाषिक नाम से जाने जाते थे। ऐसे दार्शनिकों का मत है कि जीवन के लक्षण भौतिक संयोग की एक परिपक्वस्था में ही घटित होते हैं। आधुनिक भौतिक विज्ञानी तथा भौतिकतावादी दार्शनिक भी ऐसा ही सोचते हैं। उनके अनुसार शरीर भौतिक तत्वों का संयोग है और एक अवस्था ऐसी आती है जब भौतिक तथा रासायनिक तत्वों के संयोग से जीवन के लक्षण विकसित हो उठते हैं। नृतत्व विज्ञान इसी दर्शन पर आधारित है। संप्रति अनेक छद्मय धर्म जिनका अमेरिका में प्रचार हो रहा है इसी दर्शन का पालन करते हैं और साथ ही शून्यवादी अभक्त बौद्धों का अनुसरण करते हैं। यदि अर्जुन को आत्मा के अस्तित्व में विश्वास नहीं था जैसा कि वैभाषिक दर्शन में होता है, तो भी उसके शोक करने का कोई कारण ना था। कोई भी मानव थोड़े से रसायनों की क्षति के लिए शोक नहीं करता तथा अपना कर्तव्य पालन नहीं त्याग देता है। दूसरी ओर आधुनिक विज्ञान तथा वैज्ञानिक युद्ध में शत्रु पर विजय प्राप्त करने के लिए न जाने कितने टन रसायन फूंक देते हैं। वैभाषिक दर्शन के अनुसार आत्मा शरीर के क्षय होते ही लुप्त हो जाता है। अतः प्रत्येक दशा में चाहे अर्जुन इस वैदिक मान्यता को स्वीकार करता कि अणु आत्मा का अस्तित्व है या कि वह आत्मा के अस्तित्व को स्वीकार नहीं करता, उसके लिए शोक करने का कोई कारण ना था। इस सिद्धांत के अनुसार चूंकि पदार्थ से प्रत्येक क्षण असंख्य जीव उत्पन्न होते हैं और नष्ट होते रहते हैं, अतः ऐसी घटनाओं के लिए शोक करने की कोई आवश्यकता नहीं है। यदि आत्मा का पुनर्जन्म नहीं होता तो अर्जुन को अपने पितामह तथा गुरु के वध करने के पाप फलों से डरने का कोई कारण ना था। किंतु साथ ही कृष्ण ने अर्जुन को व्यंग पूर्वक महाबाहु कहकर संबोधित किया क्योंकि उसे वैभाषिक सिद्धांत स्वीकार नहीं था जो वैदिक ज्ञान के प्रतिकूल है। क्षत्रिय होने के नाते अर्जुन का संबंध वैदिक संस्कृति से था और वैदिक सिद्धांतों का पालन करते रहना ही उसके लिए शोभनीय था। किंतु यदि तुम ये सोचते हो कि आत्मा अथवा जीवन का लक्षण सदा जन्म लेता है तथा सदा मरता है, तो भी ये महाबाहु तुम्हारे शोक करने का कोई कारण नहीं। तो भगवान हर दृष्टिकोण से अर्जुन को सिखा समझा रहे हैं, बता रहे हैं, है ना, कि वास्तव में तुम कौन हो, ये भी बता रहे हैं कि तुम आत्मा हो और ये भी समझा रहे हैं तुम शरीर नहीं हो, है ना, कैसे करके कि हम आत्मा है और कैसे करके हम शरीर नहीं है, कहाँ पे देखिए हमें शोक कहाँ करना चाहिए, जहाँ करना चाहिए वहां हम करते नहीं है, जहाँ नहीं करना चाहिए वहां तो हम पूरा ही शोक करते रहते हैं, ये टेंडर हाथ नहीं लगा मेरे, ये कॉन्ट्रैक्ट चला गया, ये अपॉर्चुनिटी चली गई, ये अपॉर्चुनिटी चली गई। कभी ऐसा शोक हुआ क्या हमें कि भाई आज का भागवत गीता मिस हो गया, नाम जप नहीं कर पाया, नाम जप नहीं कर पाता हूँ ठीक से, मैंने कई बार बात करी ना, देखिए
घर परिवार में कोई चला जाए, दुख होता है। दुख किस बात का होना चाहिए? इसी बात का कि भजन पुष्ट नहीं कर पाए वो। भजन पुष्ट तो दूर की बात, भजन शुरू भी नहीं हुआ। अकाल मृत्यु सुनी, अकाल मृत्यु अकाल मृत्यु मतलब किसी का एक्सीडेंट वगैरह हो जाना या कुछ। बहुत सुंदर। है ना, समय से पहले ही शरीर छोड़ देना। तो बताओ कौन सा टाइम ठीक है? मतलब कोई 70 में 80 में अगर शरीर छोड़ के जाए तो उसको अकाल बोल सकते हैं क्या? हाँ भाई, नहीं, ये 80 में गए 85 90 में गए हैं, इनके लिए ये अकाल मृत्यु नहीं, अकाल मृत्यु नहीं है। अगर कोई 90 में शरीर छोड़ के गए हो लेकिन 9 बार भी 9 माला भी नहीं करी हो कृष्ण, है ना, 9 माला भी भगवान के नाम जप नहीं किया, 9 श्लोका भी नहीं पढ़े भागवत गीता के, 9 जन्माष्टमी भी नहीं मनाए हो, इत्यादि इत्यादि, तो क्या वो अकाल मृत्यु होगी या सही काल से गए हैं? जो साधना क्रम में नहीं बंधे ना, उन्हीं के लिए अकाल मृत्यु है। और साधक के लिए भी अकाल, हाँ, तब जब साधक समझे अभी कोई साधना कर रहा है ना? और बाहरी दृष्टिकोण से 5 साल ही हुए साधना करते हुए और अचानक से शरीर छूट जाए, उसको साधक को ऐसा लगे कि हाँ भाई भगवान, अभी तो मेरा भजन पक्का ही नहीं हुआ, अभी तो मैंने क्या सेवा करी आपकी, कहाँ मेरा फोकस अटेंशन आप में इतना हो पाया भगवान, अभी 5 साल तो हुए थे, somehow I was trying to stabilize myself, stabilize my mind and all, and I had so much desire, wanted so much, but with this change of body now I don't know new set of life and all, it's very difficult, अभी तो मेरा somehow I was situating, साधक को तो हमेशा अपने में ये ऐसी कमी रहनी चाहिए, लगनी चाहिए। और जो वास्तव में अगर हम शुद्धता की ओर बढ़ चले ना और अच्छे भक्त बन जाएं, तो फिर ये काल अकाल से हम परे हो जाएंगे, फिर तो भगवत इच्छा के अंतर्गत रहना, भगवत इच्छा। कृष्णा चाहते हैं कि भाई तुम 40 की उम्र में ही शरीर छोड़ दो, तो यस ठीक है, भगवान आप प्रसन्न हो, ये सब भगवत इच्छा, भगवत प्रसाद स्वीकार करते हुए। तो भगवान अर्जुन को दोनों ही समझा रहे हैं कि तुम आत्मा हो, कैसे शरीर नहीं हो, और कैसे तुम ये दोनों तरीके से, तो फ्री कर रहे हैं ना, एक तो शरीर के आवेश से, एब्जॉर्प्शन इतना स्ट्रॉन्ग है हमारा बॉडीली आइडेंटिटी में, भयंकर, पता ही नहीं है भागवत गीता से पहले तो कि कितने हम बॉडीली आइडेंटिटी में एब्जॉर्ब्ड हैं, और बाद में अब ये आत्मा के दर्शन से आत्मा क्या होती है, कैसी होती है इत्यादि। तो अभी तो भगवान आत्मा के बारे में बता रहे हैं, आगे फिर आत्मा का क्या कार्य है वो भी बताएंगे, सब समझाएंगे। ठीक है, अभी के लिए कोई प्रश्न जिज्ञासा या कुछ कहना चाहो आप लोग? इस संसार में देखिए आत्मा को लेके, भगवान को लेके बहुत गोलमाल सा है। तो आत्मा ऐसा नहीं है कि भाई मैटर और कोई एनर्जी को मिक्स करके बन गया, या भाई अल्टीमेटली माइंड ही है, आत्मा कुछ नहीं है, शरीर भी नहीं है लेकिन माइंड है ना, वो भगवान वो सब का खंडन कर रहे हैं अर्जुन के लिए, अर्जुन के माध्यम से हमारे लिए। अगर इतना ही देखिए, आत्मा अगर, भगवान यही बता रहे हैं अर्जुन को, आत्मा अगर शरीर होती तो फिर समझो इस शरीर के जल मर जाने पे क्या अफसोस। ऐसे ही देखो युद्ध चल रहा है ना महाभारत, तो उसमें कितने रसायन, कितने केमिकल्स और का यूज हो रहा है और वो जा ही रहा है, तो भाई केमिकल्स के लिए कभी कोई रोया है क्या?
केमिकल्स के लिए नो, आत्मा अगर एट द एंड ऑफ द डे आत्मा है नहीं, शरीर क्या है, केमिकल्स है, केमिकल कॉम्बिनेशन से बना है, तो फिर क्यों, फिर भी क्या रोना, तो कोई कारण नहीं है। अब देखिए अध्यात्म बुद्धि में और थोड़ा सा भी अगर हम ये सतोगुनी हो रजोगुनी हो जो भी रजोगुनी सतोगुनी तमोगुनी, तो उसको सोचने का ही फुर्सत नहीं हो, जो फुर्सत नहीं उसको सोचने की शक्ति नहीं है, कोई स्प्रिया नहीं है। तमोगुनी वो जिसको सोचने की शक्ति या स्प्रिया नहीं है, रजोगुनी वो जिसके पास सोचने का समय ही नहीं है, तमोगुनी वो जो इतना लेजी है कि भाई उसको आलस में इतना डूबा है उससे सोचा नहीं जाता, रजोगुनी वो जो इतना एक्टिव है उसके लिए सोचने का समय नहीं है, अभी रुक जा अभी मैं कुछ कर रहा हूँ सोचूंगा बाद में अभी रुक जाओ अभी करो, सतोगुनी वो जो सोचने में है। हाँ। तो अर्जुन के शुरू के जो रीजंस आर्गुमेंट्स यूज ना करने के हम सोचे समझे उनको तो ठीक है, लगता बहुत सतोगुनी प्रधान है, हाँ है भाई कई जगह सतोगुण से बढ़िया एकदम, लेकिन भगवान यहाँ दिव्य ज्ञान से उन सब का खंडन कर रहे हैं। जिस प्रकार से कोई लगे ना 90 वर्ष तक अंकल जी जिए, 90 तक अंकल जी जॉब छोड़ने के बाद भी देखो ये पढ़ाते थे, ये खिलाते थे, ये कराते थे, क्या बच्चों को मैथमेटिक्स पढ़ाते थे, कंप्यूटर पढ़ाते थे अंकल जी, और फिर घर साफ रखते थे अंकल जी, सैर करने जाते थे, हमारे लिए चॉकलेट भी लेके आते थे, 90 साल की चले में चले गए अंकल जी कितने अच्छे थे, लेकिन 90 साल में उन्होंने 9 भी नाम जप नहीं किया, 9 बार भी ये नहीं समझना चाहा भगवान कौन है मैं कौन हूँ, तो क्या क्या वो बढ़िया बताइए। शोक करने का कोई कारण उपाय नहीं है, आत्मा के लिए कोई शोक नहीं है और शरीर के लिए कोई शोक करने का कोई तुक नहीं बनता। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा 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 हरे हरे। ठीक है, कोई प्रश्न जिज्ञासा या कुछ कहना चाहो आप लोग? ठीक है, तो आज के सत्संग को यहीं विराम देते हैं, हम कल से कंटिन्यू करेंगे श्लोक संख्या 27 से। हरे कृष्णा।